सेकंडों से ट्रिक से कर सकते हैं। ए के किस मान के लिए 25 45 ए 8 से विभाजित है, यानी कि कह रहा है कि 25 45 और यहाँ पे ए के जगह पे क्या संख्या रहना चाहिए जो 8 से डिवाइड हो जाए। तो बताइए 8 से विभाजित रूल होता है, 8 का विभाजित का रूल होता है कि संख्या के जो कितनी भी बड़ी संख्या, जैसे ये 5 अंकों की है ना, 5 डिजिट की, तो अगर संख्या कोई भी हो, जैसे 20 डिजिट की हो, 5 8 डिजिट की हो, तो कुछ मत करिएगा, संख्या के अंतिम 3 अंक को लीजिएगा। संख्या के अंतिम 3 अंक क्या है, 4 5 और ए। तो अंतिम संख्या, किसी भी संख्या के अंतिम 3 अंक अगर 8 से डिवाइड होते हैं तो वो संख्या 8 से डिवाइड मानी जाती है। तो 8 से डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा 8 5 40, क्या बचा, बच गया 5 और ए। तो ए के जगह पे क्या रखें जो 8 से डिवाइड हो जाता है, अगर ए के जगह पे 4 रखिएगा तो हो जाएगा 54, और 54 से 8 से नहीं कटता है तो ये ऑप्शन कट जाएगा। ऑप्शन नंबर 2, अगर 5 के अगर ए के जगह पे 5 रखेंगे तो हो जाएगा 55, 55 में 8 से भाग नहीं जाएगा, ये ऑप्शन भी हमारा कट जाएगा। ऑप्शन नंबर 3 हो जाएगा, ए के जगह पे अगर 6 रखेंगे तो हो जाएगा 56, और 56 जानते हैं कि 8 7 56, यानी कि 8 से 7 बार में 56 कट जा रहा है, तो ये 6 वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगर 2 भी रखेंगे तो नहीं कटेगा। तो इसी प्रकार इन प्रश्नों को सॉल्व कर सकते हैं। धन्यवाद।